एक तोता था जिसका नाम रोहन था। वह बहुत ही रंगीन और सुंदर था। रोहन को बोलने का बहुत शौक था और वह हर रोज नए शब्द सीखता था। एक दिन रोहन के मालिक ने उसे एक नया शब्द सिखाया, धन्यवाद। रोहन ने इसे सीख लिया और जब भी उसके मालिक ने उसे कुछ दिया तो वह कहता, धन्यवाद। रोहन की बोलने की क्षमता और उसके धन्यवाद कहने की आदत ने उसे बहुत लोकप्रिय बना दिया। लोग उसे सुनने के लिए आते थे और रोहन उन्हें अपनी बातों से खुश करता था। रोहन ने सीखा कि बोलने की कला और धन्यवाद कहने की आदत ने उसे न केवल लोकप्रिय बनाया